चैप्टर नंबर 19 कॉन्ग्रुएंसी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कॉन्ग्रुएंसी? सिंपली कॉन्ग्रुएंसी मींस सेम साइज एंड सेम शेप. ओके, सेम साइज एंड सेम शेप. इफ यू आर हैविंग सेम साइज एंड सेम शेप ऑफ टू ऑब्जेक्ट्स देन दे आर सेट टू बी कॉन्ग्रुएंट. दे आर सेट टू बी कॉन्ग्रुएंट. ओके, सो फॉर कॉन्ग्रुएंसी वी नीड सेम size and same shape. Clear? Then what about congruency? Simply we are having congruency in triangles. Then for example, if you are having this line segment and this one more line segment, okay, so this line segment AB and this is PQ. AB is 5 cm and PQ is also 5. So that means AB and PQ both are congruent, they are same. What about this rectangle? So let this rectangle is PQRS and this one is ABCD. If this is 5, then this is also 5. If this is 6, sorry, this is 3, so this is also 3. As you can see in rectangle, opposite sides are same. So this is 5, that means this is also 5. ये 3 है तो ये भी कितना होगा 3. ये 3 है तो ये भी 3, ये 5. सो एज यू कैन सी पी क्यू इज इक्वल्स टू ए बी. क्लियर? एंड बाय द वे दिस एस आर एंड डी सी बोथ आर अपोजिट साइड्स, दैट्स वाई दे आर इक्वल. जनरली वी आर हैविंग कॉन्ग्रुएंसी फॉर ट्राइंगल्स, फॉर ट्राइंगल्स एंड सम पोस्टुलेट्स वी आर हैविंग जस्ट लाइक साइड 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 एंगल साइड एंगल साइड एंगल RHS. Clear? So this we are having for congruency. Now congruency of triangles. Congruency of triangle means what? Simply we are having two triangles here. Okay, P Q R X Y Z. So now as you can see in this triangle PQR and in this triangle XYZ, we are having some identification marks here, some hyphens here we are having. This one single hyphen, then where is the single hyphen? Here we are having. So these hyphens are indicating this line PQ and line XY, sorry, side PQ and side XZ both are equal. So side PQ is equals to side XZ. So before that you have to write in triangle PQR and in triangle XYZ. In triangle PQR and in triangle XYZ, what we are having? PQ equals to XZ. Clear? Then this and this, these two are same. Clear? So PR will be equals to YZ. So PR will be equals to YZ. Then what about this? QR equals to YX. QR equals to YX. As you can see, we are having here side, side, side. So triangle PQR congruent, this is symbol, to triangle XYZ by side, side, side postulate. तो इसका मीनिंग क्या है? मीनिंग ये है कि दो ट्रायंगल्स को आप कॉन्ग्रुएंट कब प्रूफ कर सकते हो? दो ट्रायंगल्स को आप कॉन्ग्रुएंट कब प्रूफ कर सकते हो? जब दोनों ट्रायंगल्स की तीनों साइड्स आपस में इक्वल हो, यानी तो फिर जब दोनों ट्रायंगल की एक साइड एक एंगल और एक साइड फिर से इक्वल हो, यानी तो फिर दोनों ट्रायंगल का एक एंगल और एक साइड और एक एंगल इक्वल हो, यानी तो वो ट्रायंगल राइट हैंड ट्रायंगल हो. ठीक है, तो इन चार पोस्टुलेट से आप दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर सकते हो. क्लियर? देन व्हाट अबाउट करिस्पोंडिंग एंगल एंड करिस्पोंडिंग साइड? यू शुड नो क्लियरली. फॉर एग्जांपल, दिस इज योर ट्रायंगल अगेन हियर, ट्रायंगल पी क्यू आर, साइड्स का मैंने बता दिया, नाउ ट्रायंगल एक्स वाई जेड.
Now about angles. Okay, for example, so as you can see again in triangle PQR and in triangle XYZ, angle P is equals to angle Y, angle R is equals to angle X, and angle Q equals to angle Z. तो एंगल P और एंगल Q इक्वल है, तो P के अपोजिट साइड कौन सी है? तो एंगल PQR में एंगल P पे बन रहा है, तो P के अपोजिट साइड कौन सी है? QR है. और यहाँ पे Y के अपोजिट साइड कौन सी है? XZ. तो QR और XZ आपस में क्या होंगे? इक्वल. मींस जो एंगल इक्वल्स होंगे, जो एंगल इक्वल होंगे उनके अपोजिट की साइड जो होगी, ठीक है, उनके अपोजिट की साइड जो होगी वो क्या हो जाएगी? करस्पॉन्डिंग साइड हो जाएगी. क्लियर? देन कंडीशंस ऑफ कॉन्ग्रुएंसी. नाउ कंडीशंस ऑफ कॉन्ग्रुएंसी वी आर स्टार्टिंग. द फर्स्ट वन इज साइड साइड साइड. सो अगेन वी आर हैविंग हियर टू ट्रायंगल्स. ओके, एंड दिस टू ट्रायंगल्स नेमली ए बी सी P, Q, R. For example, okay. So as you can see, we are having here triangle ABC and triangle PQR. So you can see there clearly. This hyphens are indicating that these sides are equal. So in triangle ABC and PQR, AC equals to QR. The reason you have to write given. Then this one, BC equals to PQ. Clear? The last this one, AB equals to PR. So now, ये दो triangle congruent का proof हो सकते हैं जब आपको कोई भी एक postulate मिलता हो. तो हमको यहाँ पे एक पोस्टुलेट मिल गया है. कौन सा? साइड साइड साइड. तो ट्रायंगल एबीसी ये कॉन्ग्रुएंसी का सिंबल है. कॉन्ग्रुएंट हो गया किसका? ट्रायंगल पीक्यूआर का. किससे हो गया? साइड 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 से. क्लियर? अब बात करते हैं एसी और क्यूआर की. तो एसी इक्वल है किसके? इक्वल है क्यूआर के. ठीक है, ए सी जो है ये इक्वल है किसके? क्यू आर के इक्वल है. तो ए सी के अपोजिट एंगल कौन सा है? एंगल बी है. और क्यू आर के अपोजिट एंगल कौन सा है? एंगल पी है. इसका मतलब एंगल बी और पी आपस में क्या होंगे? इक्वल होंगे. देन बी सी इक्वल्स टू पी क्यू. वेयर इज बी सी? हियर इज बी सी. बी सी के अपोजिट में एंगल कौन सा है? ए है. मीन्स एंगल ए. पी क्यू, वेयर इज पी क्यू? हियर इज पी क्यू. ये पी क्यू है. और इसके अपोजिट में एंगल कौन सा है? एंगल आर है. क्लियर? तो किसके इक्वल होगा? आर के. देन ए बी और पी आर. ए बी में फिर बचा क्या? सी बचा, तो एंगल सी. और पी आर में क्या बचा? क्यू बचा, तो एंगल क्यू. ये सब आपस में क्या होंगे? इक्वल होंगे. तो दिस इज योर साइड साइड साइड.